हाँ गाइस, तो अब आपको व्यू भी नज़र आ रहा है, बाकी बहुत ज़बरदस्त है। ये देखें व्यू आपको दिखा रहे हैं, मैंने कहा आपको व्यू दिखाएं। कैसा रहा व्यू आपका आज का? तो गाइस ये हमारा मिस्टर मार्ट और ये आगे रोड पर हम आपको दिखा रहे हैं। ये अपसर डाउन है, फेस 1 है, और ये इधर गुजर गया फिर तो आपको अपने ये वाइट एंड रेड सॉस वाइट स्टोर है, वाइट स्टोर। तो इधर मैंने बर्थडे की और ये वाइटल कॉलेज, और आपको ऐसा सा व्यू दिखाते हैं रोड का सारा दिखाएंगे। ये और इधर है, ये देखें खान शॉप, ये कैसा इधर मैं पहले करता रहा हूँ ऑनलाइन अमेज़ॉन का काम। ये देखें इधर, यानी ये इस तरह, ये देखें हॉस्पिटल है, ये स्कूल है भाई। ये देखें सारा, ताज गार्डन नहीं मैं फूल गार्डन है, ये अंदर ताज गार्डन, अंदर ताज गार्डन है, लेकिन ये रोड पे मैं फूल गार्डन है। तो ये देखें, यानी ये मैंने आपको कहा था सारा आपको व्यू दिखाएं। आपको मैं वजीराबाद की फैक्ट्री दिखा दूँ जहाँ पे प्रेशर कुकर बनते हैं, कुकर ये वगैरह बनते हैं। ये देखो, ये सामने फैक्ट्री है जहाँ पे, और ये देखें यहाँ पे सारा आपको दिखा रहे हैं। तो ये कार वाश है, यानी कार वाश सर्विस यार। तो ये देखें अब हम आगे जा रहे हैं। ये है करताई ये हमारा वो है नादरा। आपको तो अभी आपको दिखाते हैं वजीराबाद का सबसे बड़ा अस्पताल। ऐसी बात है, ऐसी बात है। हाँ तो ये इसकी एंट्रेंस है, ये देखें, ये यहाँ की एंट्रेंस है। हाँ तो हमने जाना है आगे। देखें क्या ज़बरदस्त व्यू बनाया है इन्होंने। और आपको हम इधर दिखाते हैं पैरस CNG। ये देखें गाइस, तो पैरा CNG की बैक साइड दिखाते हैं। हाँ, ये है पैरस CNG। इस टाइम मेरे मोबाइल में काला आ रहा है क्योंकि धूप इधर है ना।